तो दोस्तों, शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, विनती है कि यह चैनल आप ही का है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही बेल आइकॉन को भी प्रेस करें। दोस्तों, सर्दी के मौसम में गले में कफ जमना तो आम हो जाता है। ऐसे में कफ से छुटकारा पाने के लिए ज्यादातर लोग दवाइयों का सहारा लेते हैं, लेकिन अब आपको दवाई लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैं आपको कुछ घरेलू नुस्खे बताने जा रही हूँ। यह नुस्खा कफ को एक ही दिन में दूर कर देगा। बस आपको एक गिलास पानी में 10 काली मिर्च पीस कर उबाल लेना है। जब पानी उबलकर एक चौथाई रह जाए तब इस पानी को छानकर इसमें एक चम्मच शहद मिला ले और इस मिश्रण का सेवन कर ले। इस मिश्रण का सेवन रोजाना सुबह शाम करना है। इस घरेलू नुस्खे से आपकी खांसी और कफ इन दोनों से जल्द छुटकारा मिल जाएगा। बता दे, लहसुन की काली खाने या उसके रस को पीने से गले में जमा कफ बाहर निकल जाता है। इस नुस्खे से टीबी जैसा घातक रोग से राहत मिलती है। दूसरा नुस्खा यह है कि आपको 1 चम्मच शहद और 2 चम्मच नींबू का रस गर्म पानी में मिलाना है। इस उपाय से गला साफ होगा, क्योंकि नींबू बलगम को खत्म करने में मदद करता है और शहद से गले को आराम मिलता है।